हो साथियों, पहुंच चुके हैं मंजिल शोरूम पर और यहां पर अपनी बाइक की कराएंगे फोर्स सर्विस की बुकिंग। और यहां मिलते हैं अपने मंजिल शोरूम के स्टाफ से और देते हैं आपको एक एक अपडेट अभी हंटर 350 की फोर्स सर्विस का। तो साथियों, अपना बुकिंग हो चुकी है सर्विस के लिए, मैडम ने बुकिंग कर दी है और अभी अपनी बाइक अंदर वर्कशॉप में जाएगी और आगे की प्रोसीडिंग चालू होने वाली है कि क्या काम करेंगे। तो जैसे मैडम ने बताया था कि इसके अंदर सिर्फ जनरल चेकिंग है और ऑयल टॉपअप है। तो देखते हैं साथियों, देते हैं आपको एक एक अपडेट। ये कमल इंजन ऑयल लेके आ गए और टॉपअप कर रहे हैं। फोर्स सर्विस में एक्टिविटी कम ही रहती हैं। जनरल चेकअप होता है, एयर फिल्टर क्लीनिंग और जो भी नट बोल्ट टाइट करेंगे। और ये अभी ऑयल का उन्होंने टॉपअप किया है। कितनी क्वांटिटी कमल जी आपने डाली? 300। तो 300 ml का टॉपअप इसके अंदर हुआ। टोटल कितना ऑयल आता है इसमें इंजन ऑयल में? 200-300 नहीं, सब मिला के कितना होता है जैसे अगर पूरा रिफिल हो तो? 1 लीटर 800 ml। तो 1.8 लीटर हंटर 350 के अंदर इंजन ऑयल डलता है और टॉपअप में अभी 300 ml इन्होंने इसमें डाला है। तो कमल ने कहा है कि अभी डिस्क ब्रेक चेक करते हैं, तो डिस्क ब्रेक को खोल लें और कंडीशन देखेंगे डिस्क ब्रेक की। अगर क्लीनिंग का एक्टिविटी होगा क्लीन करेंगे, अगर रिप्लेसमेंट होगा रिप्लेसमेंट करेंगे। चेंज ही हुआ है, करनी पड़ेगी खत्म। कमल जी, क्या कंडीशन है इसकी डिस्क ब्रेक की? चेंज ही करनी पड़ेगी, एक थोड़ा ज़्यादा घिस रहा है, एक थोड़ा कम घिस रहा है। अच्छा, तो इसमें क्या पूरा पेयर ही चेंज होता है? हाँ, दोनों सेट आपके। तो ठीक है कमल जी, इसको सेट चेंज कीजिएगा क्योंकि ब्रेक तो सेफ्टी का इशू है और बहुत ज़रूरी है। तो क्या इसमें जरा कमल जी बताएंगे कौन सा ऐसा पार्ट है जिसको आप बताना चाहते हो कि घिसा हुआ है? ये जो mm में घसती है। अच्छा, ये यहाँ से जो होता है ये जैसे देखा जाता है। अच्छा, mm में घसती है। ठीक है। तो अब ये नया डालेंगे तो हम देखेंगे कि उसमें कितना चौड़ा है। ठीक है। तो वो भी हमको मालूम पड़ेगा, हम अपने व्यूअर को दिखाना चाहेंगे। ठीक है। अभी फ्रंट ब्रेक में भी ब्रेक डिस्क को चेक करेंगे और देखेंगे क्या कंडीशन है। तो ये ब्रेक डिस्क निकाल लिया है। क्या कंडीशन है कमल जी इसकी? ये भी बता रहे हैं कि ये भी घिसे हुए हैं। ठीक है कमल जी, आप दोनों सेट लीजिएगा और चेंज कीजिएगा। तो साथियों, ब्रेक डिस्क जो है जैसे एग्जीक्यूटिव ने बताया तो थिकनेस कम हो गई है और इसको चेंज करा लेते हैं। तो अभी स्टोर से लेने गए हैं, तो ये स्टोर से लेके आए हैं अभी। तो कमल जी यार हमारी व्यूअर को दिखाओ कि नए और पुराने में क्या फ़र्क हो गया। तो ये नए हैं और इसकी ये दिखाओ थिकनेस जो दिखाना चाह रहे हो, कहाँ से देखते हैं? यहाँ से। तो देखिए पुराना वाला दिखाओ साथ में, कोई एक ले लो। तो देखिए दोस्तों, ये डिफरेंस है, नए वाली ये थिकनेस ज़्यादा है और पुराने की घिस गए हैं। तो इस वजह से ये रिप्लेस हो रहे हैं क्योंकि सेफ्टी का इशूज़ है। तो इसमें हमें कोई ज़्यादा रिस्क लेनी नहीं है और डिस्क ब्रेक तो हमें चेंज कराना ही है। तो अब नई डिस्क ब्रेक लगाते हुए फ्रंट के अंदर तो साथियों सर्विस के सब बेनिफिट होते हैं। तो जो सेफ्टी इश्यूज़ हैं वो हम चेक कर लेते हैं और क्योंकि ब्रेक तो एक मेजर कंसर्न होता है बाइक और 4 व्हीलर के अंदर, तो उसमें हमें कोई ज़्यादा रिस्क लेनी नहीं चाहिए। अगर रिक्वायरमेंट है तो ज़रूर रिप्लेस करने चाहिए। एंड दिस इज़ द रीज़न दैट द एग्जीक्यूटिव इज चेंजिंग दिस ब्रेक डिस्क। तो फ्रंट के अंदर फिट कर दिया है।
कमल इज डूइंग वेरी फास्ट, इज वेरी एफिशिएंट, बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं। देखिए फटाफट इन्होंने ये चेंज कर दिया। इसके बाद ये रियर का डिस्क ब्रेक चेंज करेंगे। तो रियर का डिस्क ब्रेक, ये डिस्क निकाला है इन्होंने, इसको लगाएंगे। इसमें ज़रा थिकनेस दिखाओ भाई, जरा अपने व्यूअर्स को दिखाएंगे। हाँ देखो, नए पुराने बहुत फर्क हो जाता है भाई, ये तो पूरा है, पूरा कैसा है, बहुत बढ़िया कमल। तो साथियों अपने मैं थोड़ा अपना साथियों क्षमा चाहता हूँ, थोड़ा सुधार कर देता हूँ। इनको डिस्क पैड बोलते हैं, जिन्होंने रिप्लेस किए हैं। तो ये डिस्क पैड चेंज हो गए हैं फ्रंट और रियर के। अभी कोई एक नट जो है, क्या बोलते हैं अभी इसको कमल? चैन टाइट करने वाला। अच्छा, वो निकल गया था क्या? हाँ नहीं, इसमें पड़ गया इसका। अच्छा, निकल गया था, तो चेन टाइट करने के लिए उन्होंने ये लगाया है। तो साथियों ये जनरल चेकअप में नट एंड बोल्ट तो टाइट किए जाते हैं अपने सर्विस एक्टिविटी की चीज़ को परफॉर्म करते हुए। और चैन, अभी अगला स्टेप चैन क्लीनिंग का होगा। ये वाला स्टेप बहुत ज़रूरी है। अभी और क्लीनिंग करते हुए ब्रेक को चेक कर रहे हैं। बाकी लाइटिंग और पूरा चेक करते हुए कि सब बल्ब हॉर्न चेक किया है। तो साथियों फोर्थ सर्विस में जनरल चेकअप रहता है, जो हमारी सर्विस एक्टिविटी इसको परफॉर्म कर रहे हैं बहुत अच्छे तरीके से। बाकी चीज़ें और भी सबको नट एंड बोल्ट टाइट करते हुए। तो कमल ने जो है अभी जो जनरल चेकअप कर दिया है, तो इसमें तो ऑयल टॉपअप हुआ है और आपके जो ब्रेक पैड हैं वो आपने फ्रंट और रियर के चेंज किए क्योंकि उनकी थिकनेस कम हो गई थी। उसके अलावा आपने एक जो चैन का जो नट है वो निकल गया था, वो जो टाइट करने वाला उसको डाला है। इसके अलावा आपने जो नट एंड बोल्ट टाइट किए हैं और बाकी चैन क्लीनिंग वगैरह की है। तो फोर्थ सर्विस में यही होता है। तो कमल जी बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच। तो बाइक अब जो है वॉशिंग के लिए जाएगी, तो साथ ही अब गाड़ी की वॉशिंग के लिए जाएगी और फिर गाड़ी तैयार करते हैं। तो वॉशिंग के लिए भेजिए कमल जी आप। एक बारी पर ट्राई होगी।